दिवाली की सफाई तो स्टार्ट हो गई है, साथ ही 1 महीना पहले से स्टार्ट हो गई है बच्चों की रंगोली प्रैक्टिस। काम जरूर बढ़ जाता है पर कम से कम इसी बहाने बच्चे मोबाइल और टीवी से दूर रहते हैं। क्लीनिंग करते करते हो गई थी शाम, तो एक कप चाय लेके मैं बैठ गई नेक्स्ट वीडियो की थोड़ी सी तैयारी करने। डस्ट की वजह से फेस पर बहुत ज्यादा दाने आ जाते हैं। इसमें हेल्प करता है नेचर्स का ये D10, जिसे 5 से 10 मिनट तक लगा के रखने से और उसके बाद हल्के हाथों से मसाज करके वॉश करने से काफी अच्छा फील होता है, डस्ट पूरी रिमूव हो जाती है। सॉफ्टनिंग के लिए यूज करती हूँ शहनाज का ये सॉफ्टनिंग क्रीम, जिसे हल्के हाथों से मसाज करना है और इसके बाद जो भी आपको लगाना है टोनर वगैरह लगा सकते हैं। अब टाइम हो चला था दिया बत्ती का। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब।